उत्तराखंड में बदला मौसम, पहाड़ों में हल्की बारिश के आसार। सोमवार को सुबह करीब 7 बजे ये खबर मिली है। दरअसल उत्तराखंड में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। कहीं तेज धूप खिल रही है तो कहीं आंशिक बादल छाए हुए हैं। देहरादून समेत कई मैदानी इलाकों में तापमान 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच गया है, जबकि पहाड़ी क्षेत्रों में सामान्य से अधिक गर्मी दर्ज की जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार आज ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हल्की बारिश की संभावना है, जबकि निचले इलाकों में मौसम शुष्क बना रह सकता है। पिथौरागढ़ और बागेश्वर में हल्की वर्षा भी दर्ज की गई है।